Good morning, class 6. How are you all? I hope you all are well. This is your English grammar class. So in today's class, we are going to do the exercise based on subject and predicate. Okay? Please open page number 9. Exercises. Exercise 6. Match the subjects in column A to the predicates in column B. Then write the complete sentences in the blanks. The first one has been done for you. So here what you have to do, you have to match subject with predicate. Okay? A column में आपके subject given है, B column में आपके predicate given है. आपको उसे match करना है. After that you have to write the full sentence here like this. These flowers look fresh. Look fresh आपका पीछे given होगा, ठीक है? See here, यहाँ पे आपका present था look fresh. हमने इससे match किया है. Now we have the second one. यहाँ पे जो हमें given है वो है हमारे पास cooks well. वो हम पीछे use करेंगे, okay? So let's do it. Open page number 10 now. Now here the second one is barking dogs is cold? No. Look fresh? No. Seldom bite? Yes. Match these two. Her mother, पीछे हमने पढ़ा था ना cooks well, I guess इसका answer वही होगा. So we are going to write it here. Her mother cooks well. Full stop. This is your homework you have to do by yourself. जैसे मैम ने ये किया है बाकी को भी आपको करना है. यहाँ पे आप लिखोगे barking dog seldom bite. Okay? Now the fourth one. Fire is cold? No. Look fresh? No. Went up the hill? No. Was full of grass? No. Are born lucky? No. It's interesting? No. Catches the worm? No. Burns brightly? Yes. So match these two. You have to write it here. Fire burns brightly. Next is the early bird is cold? Mm-hmm. Look fresh? No. Went up the hill? No. Was full of grass? No. Are born lucky? No. Is interesting? No. Catches the worm? Yes. जो birds होती हैं वो किसे worm को पकड़ती हैं, ठीक है? Worms को पकड़ती हैं. So you have to write here the early bird catches the worm. Next is the water. The water is cold? Yes. It might be true. So write down. The water is cold. Jack and Jill went up a hill. So these two are correct. तो आपको इसको यहाँ पर लिखना है. The ground look fresh? No. Look fresh तो आपको पीछे हो चुका है तो इसको तो कट ही कर देते हैं, ठीक है? Was full of grass? Yes. ये हो सकता है. Ground जो है आपका full of grass से भरा हुआ है. Grass से भरा हुआ है पूरी तरह. Some people is interesting. People interesting. कुछ और देखते हैं. Are born lucky? Yes. कुछ लोग बहुत lucky born होते हैं. For example, वो born होते हैं rich family में तो वो lucky हो गए. उनकी फैमिली बहुत अच्छी होती है, उन्हें बहुत प्यार करती है तो वो लकी हो गए, ठीक है? सो दिस इज हाउ यू हैव टू राइट इट. सम पीपल आर बोर्न लकी हियर. द लास्ट वन, द स्टोरी इज इंटरेस्टिंग. स्टोरी इंटरेस्टिंग हो सकती है, यस. सो यू हैव टू मैच दीज टू एंड एट लास्ट यू हैव टू राइट द स्टोरी इज इंटरेस्टिंग हियर. ओके, नाउ लेट्स मूव टू द नेक्स्ट एक्सरसाइज. योर होमवर्क इज यू हैव टू डू दिस. ओके, यू हैव टू कंप्लीट दिस. Exercise 7. State the subjects and predicates in each of the following sentences. The first has been done for you. So, आपको इनमें बताना है कि subject कौन सा है, predicate कौन सा है. Okay? So, here in first one, the children is subject and were playing the garden is predicate. Okay? Let me do one thing. इसको मैं underline कर देती हूँ, predicate part को और subject part को. मैं सर्कल करूंगी, ठीक है? सेकेंड वन, द भगवत गीता इज द सेक्रेट बुक ऑफ द हिंदूज. सो हम यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं? भगवत गीता की. सो दिस इज सब्जेक्ट एंड रेस्ट इज प्रेडिकेट.
Third, at the bottom of sea sank the Titanic. Here we are going to talk about Titanic. हम किसके बारे में बात कर रहे हैं? सब्जेक्ट हमारा है Titanic. तो यहाँ पे हमारे लास्ट में जो है ये हमारा सब्जेक्ट हुआ. रेस्ट इज योर प्रेडिकेट. ओके, हु ब्रोक द ग्लास? हियर हु इज योर सब्जेक्ट एंड रेस्ट इज योर प्रेडिकेट. प्लीज हेल्प मी, इसमें सब्जेक्ट क्या है? मी हमारा सब्जेक्ट है और प्लीज हेल्प है हमारा प्रेडिकेट. ओके, क्योंकि हमारे पास जो सब्जेक्ट है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं वो मी है, यानी मैं हूँ, कि मेरी हेल्प करो. ठीक है, सो मी इज सब्जेक्ट हियर. नेक्स्ट वन इज कलेक्टिंग स्टैम्प्स इज अ नाइस हॉबी. हेयर हम किसकी बात कर रहे हैं? स्टैम्प को कलेक्ट करने की बात कर रहे हैं. तो कलेक्टिंग स्टैम्प आपका सब्जेक्ट है एंड रेस्ट इज योर प्रेडिकेट. ऑन द टेबल वॉज अ बंडल ऑफ बुक्स. अभी हम बात किसकी कर रहे हैं? टेबल की. टेबल में क्या है? बुक्स का बंडल है. तो हम बात कर रहे हैं टेबल की, जहाँ पे बुक प्रेजेंट है. तो बुक्स वॉज अ बंडल ऑफ बुक प्रेडिकेट. ऑन द टेबल इज योर सब्जेक्ट. Do not disturb me. Here again, me is the subject and do not disturb is predicate. William Tell shot the apple. William Tell एक इंसान का नाम है जिसने शॉट किया है एप्पल को. So here we are talking about William Tell, जिसने क्या किया? एप्पल को शॉट किया. ये predicate. टेंथ वन, द टीचर अपॉइंटेड हिम द मॉनिटर. यहाँ पे किसने किया काम? टीचर ने किया. टीचर के बारे में बात करें, टीचर ने क्या किया पहले? पहले तो टीचर हमारा सब्जेक्ट हो गया और टीचर ने क्या किया? अपॉइंट किया उसे एज अ मॉनिटर. तो ये आपका प्रेडिकेट हुआ. ओके, डन. सो नाउ व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू राइट दीज सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट डिस्टिंग्विशली. ठीक है, अलग अलग लिखना है आपको. यहाँ पे सब्जेक्ट लिखना है, यहाँ पे प्रेडिकेट लिखना है, और रेस्ट जितने आपके सेंटेंस बचे हैं उनको भी आपको सही करके लिखना है. उसमें भी आपको सब्जेक्ट और प्रेडिकेट ढूंढ कर लिखना है. ओके, सो दिस इज योर होमवर्क. इन नेक्स्ट क्लास वी आर गोइंग टू डू मोर एक्सरसाइजेस रिगार्डिंग दिस. विद दिस क्लास एंड हियर आई विल सी यू द नेक्स्ट टाइम. टिल देन स्टे होम, स्टे सेफ.